Okay, praise the Lord, everyone. Today I'm going to speak from Psalm 91. It's a very, very interesting psalm. वो जो जबूर बोलता है लगता है उर्दू में psalms तो इंग्लिश में. And Psalm 91 is such a beautiful psalm, full of the Lord's promises. And my mother knows this psalm by heart. She says this psalm every day. Even I don't know this psalm by heart, but my mother, she knows this psalm very, very thoroughly. तो ये जो psalms है 91, इतना powerful है, लेकिन इसमें जो promises जो है इस promises psalms में एक condition है. Number verse 1 starts with the condition. It's full of promises, but there is an amazing condition that if we fulfill the condition, then we will see the benefit of the promises. Hallelujah. You understand? So I'm trying to just manage my other phone because the other phone had a fall. Anyway, so praise the Lord. I will need help a little bit, and today I'm going to ask Sunny to help me, not Priyanka, because I want Sunny to learn and grow, because Priyanka is already advanced in this, but I want to ask Sunny, but of course Priyanka can help Sunny. So it says here in Psalm 91 verse 1, he who dwells in the secret place of the Most High shall remain stable and fixed under the shadow of the Almighty. इसमें लिखा हुआ है, जो भी खुदा की जो साया, या साया इज अ शैडो, या साया, एक्सलेंट. तो जो भी खुदा की साया पे अंडर होगा, उसके अंडर होगा, और उसका ध्यान, इसका फोकस खुदा पे होगा, वो फिक्स्ड होगा और तगड़ा होगा. तो इधर बोध उसके लिए प्रोमिसेस लिखा हुआ है. तो एक फर्स्ट कंडीशन इज टू बी ड्वेलिंग इन द शेडो ऑफ द ऑलमाइटी. नाउ हाउ कैन वी ड्वेल अंडर द शेडो ऑफ द ऑलमाइटी? वी नीड टू बी वॉकिंग विद द लॉर्ड टू बी अंडर हिज शेडो. सबको तो मालूम है, अगर आप चलते हैं, धूप है तो आपका शेडो आपको दिखाई देता है, क्योंकि आप चल रहा है और धूप भी क्लियर है, सन जो सिचुएशन बना रहा है, तो आपका शेडो देख सकता है. इसी तरीके से जब खुदा चल रहा है और आप उसके शेडो में चल रहा है, तो ये जो वर्स 2, वर्स 3, वर्स 4, वर्स 5 में लिखा हुआ है, वो आपका होगा, ये आपका इनहेरिटेंस होगा. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट लीजा, दैट वी बी फोकस्ड on the shadow or be under the shadow of the Almighty for us to fulfill the other promises that God is promising in verse 2, verse 3, verse 4, verse 5, verse 6, and I think we are going to go till 16 if there is time. So now the first thing the Lord says, if in verse 1, then the first thing he says in verse 2 is this: I will say of the Lord, or you can say, or I can say, He is my refuge. Hallelujah. In Hindi, I found the word Sharan or Suraksha. Is that the right word for refuge? Yeah. Praise the Lord. So when we are under the shadow of God's almightiness, when we are under Him, fixed, focused, then we can say that Khuda Hamara Suraksha or Sharan Hai. Then we can say God is my refuge. And my fortress. Fortress is Killa. Hallelujah. And you know, in a fort, it's a very fortified place. No, the enemy cannot enter easily in a fort. Why? It is well guarded. समझ गया ना? वो जो किला जो होता है, आप दिल्ली में है, लाल किला. दिल्ली में तो लाल किला है, मैं गया हूँ उसमें, क्योंकि जब मैं 15 साल का था तो मैं हॉकी खेलने को गया था, गोवा का रिप्रेजेंट किया था मैं, तो मैं देखने को गया था. वो हमें, हमारा जो टीचर था, सबको लेके गया था दिखाने को दिल्ली में. तो यू सी, अ फोर्ट इज गार्डेड बाय द गार्ड्स.
द एनिमी जो शत्रु होता है कैनॉट इजिली पेनेट्रेट. सो वॉट गॉड इज सेइंग हियर दैट इफ वी मेक हिम आवर रेफ्यूज इफ वी मेक हिम आवर इफ वी आर अंडर हिज शैडो देन ही विल बी आवर शरण ही विल बी आवर रेफ्यूज एंड देन ही विल बी आवर फोर्ट्रेस. इसका मतलब ही विल गार्ड अस ही विल प्रोटेक्ट अस इन दैट फोर्ट्रेस वी विल फाइंड सेफ्टी. समझ गया. हालेलुया. सो गॉड विल गार्ड यू गॉड विल गार्ड मी गॉड विल मेक श्योर दैट वेन वी आर अंडर हिज शैडो दैट ही विल कीप हिज प्रोमिस ऑफ लुकिंग आफ्टर अस. सो इट सेज हियर ही इज माई रेफ्यूज एंड माई फोर्ट्रेस एंड माई गॉड ऑन हिम आई लीन एंड रिलाय एंड इन हिम आई ट्रस्ट. जब हम उसके छाया पे अंडर हो गए तो हम बोल सकते हैं वो हमारा खुदा है वो हमारा भरोसा उस पे है और हमारा सब उसमें है क्योंकि वो हमारा रेफ्यूज है वो हमारा सुरक्षा है और हमारा किला है. हालेलुया. टेल योर नेबर दैट गॉड इज योर रेफ्यूज एंड योर फोर्ट्रेस. हालेलुया. सो नंबर वन प्रोमिस दिस इज नंबर वन प्रोमिस गॉड इज गिविंग यू. सो कीप दैट इन माइंड. नंबर वर्स 3 में लिखा हुआ है फॉर देन ही विल डिलीवर यू फ्रॉम द स्नेर ऑफ द फाउलर एंड फ्रॉम द डेडली पेस्टिलेंस. सो इफ वी फुलफिल कंडीशन 1 देन नाउ वी आर गोइंग फॉर अनदर प्रोमिस एंड द प्रोमिस इज ही विल डिलीवर यू. आपको छुटकारा देगा. आपकी वो डिलीवरेंस का मीनिंग इधर में लिखा हुआ है उदार. उदार इज राइट. उदार डिलीवर करेगा. उदार मैंने उदार फाउंड किया. डिलीवर इज व्हाट इज डिलीवर सनी. डिलीवर मुक्त करना मुक्ति. हाँ हाँ ओके मुक्ति. सो गॉड विल डिलीवर ही विल सेट यू फ्री फ्रॉम द प्रिजन यू आर इन इफ यू फुलफिल द कंडीशन 1. ही इज प्रोमिसिंग यू मुक्ति. प्रियंका ही इज प्रोमिसिंग यू मुक्ति फ्रॉम द प्रिजन. हालेलुया. So let's move on. He will deliver you from the snare of the fowler. Snare of the fowler, Hindi mein chupa hua khatra. Jo khatra jo chup. Hallelujah. Jo khatra jo chupa hua hai, aapko dekh nahi sakte hai aap aankhon se. Kyunki Khuda ko malum hai. Aage aap jab ja rahe, to khatra kider hai. Aur udhar likha hua hai deadly pestilence. What is deadly pestilence? Deadly pestilence is in Hindi, I think, मौत का शिकार. So God wants to save you from बीमारी. हालेलुया. वापस बोलो. खतरनाक बीमारी. खतरनाक बीमारी. So God is promising that He will deliver you from the खतरनाक बीमारी from the deadly pestilence from the snare of the fowler. Hallelujah. So this is promise number 2. Now let's go to verse 4. This is beautiful. Verse 4 gets very interesting and also it gets more and more interesting. So, if we keep the condition of number 1 verse, we now jump into 4 to inherit another promise. And that is number 4. He will cover you with his pinions and under his wings shall you trust and find refuge. His truth and his faithfulness are a shield and a buckler. Let me read that from Hindi, from the Hindi Bible. तुम परमेश्वर की शरण में रक्षण पाने को जा सकते हो और वहां तुम्हारी ऐसी रक्षा करेगा जैसा एक पक्षी अपने पंख फैलाकर अपने बच्चों की रक्षा करता है. परमेश्वर तुम्हारे लिए ढाल और दीवार सा तुम्हारी रक्षा करेगा. हालेलुया. करेगा. जस्ट लाइक अ बर्ड और अ चिकन गैदर्स हर स्मॉल वंस अंडर हर विंग्स दैट इज व्हाट गॉड इज सेइंग टू यू दैट इफ यू अबाइड इन द शैडो ऑफ द ऑलमाइटी ही विल गैदर यू अंडर हिज विंग्स एंड ही विल बी योर दीवार. That is your wall and he will be your shield. He will be your dal. You know the dal is for protection. When the warriors fight the battle, they have the shield and the sword. But God is saying, you don't need to have the shield. He will be your shield. He will be your diwar and he will be your wall
we were talking about the fortress. You know, the fortress has a wall. It has a big wall, especially the Lal Killa in Delhi, the Red Fort in Delhi, has a big wall. You cannot climb over it easily to get into the Red Fort. Yeah, you agree with me on this? Yes. So God is saying that He will build a wall so high around your life that for the enemy to come into your life is going to be very difficult. Because God is going to be your shield and your wall. He will protect you. Hallelujah. So tell your neighbor that God is going to build a wall around you or protection. For your protection. But you must fulfill verse 1. That is the condition. Amen. Hallelujah. So in verse 5, it gets more interesting. It says here in verse 5, you shall not be afraid of the terror of the night. In other words, jo din ka jo khatra hai, aap usko darega nahi. And then it says, no, hallelujah, daro mat, nor of the arrow and the evil plots and the slander of the wicked one that flies by day. Jo bhi khatra hoga din ka, aur jo bhi shikari jo hota hai na, hunter, uska jo arrows hota hai, jo teer, वो आपको मारने को चाहेगा, वो इविल स्पिरिट शैतान, वो आपको नहीं वो टारगेट कर सकता है. क्यों? खुदा ने आपके लिए वॉल बनाया है, खुदा ने आपके लिए फोर्ट्रेस बनाया है, खुदा ने आपके लिए दीवार बनाया है. हालेलुया. सो गॉड इज प्रोमिसिंग, ही हैज पुट वॉल अराउंड यू एंड ही विल नॉट लेट द एनिमी फायर हिज एरोज अपॉन योर लाइफ. So no matter what arrows you think that enemy has got in his hands, they will not touch you. Hallelujah. Tell your neighbor, the arrows are not coming to you in Jesus' name. The arrows are not coming to you in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So God is talking about daytime here. The season of the daytime. Now God talks about in verse 6 about something different. And it says here, nor of the pestilence that stalks in darkness. इसका मतलब जो भी अंधेरा में जो शैतान जो शत्रु वो आपको ट्रैप में डालना ट्रैप लगा हुआ है आपको डालने को, वो उस ट्रैप में आप नहीं पड़ेगी और नहीं पड़ेगा. हालेलुया. सो डोंट वरी अबाउट द प्रॉब्लम्स ऑफ द डे टाइम, डोंट वरी अबाउट द प्रॉब्लम्स ऑफ द नाइट टाइम. गॉड इज इन कंट्रोल. आमेन. Nor of the destruction and sudden death that surprise and lay waste at noonday. Hallelujah. Nor of the destruction. Jo bhi destruction ka matlab barbadi. Jo bhi shaitan ne aapke liye jo barbadi tayar ki hai raat mein, aur jo bhi uska plan hai, wo aapke upar surprise jaisa nahi aayega. Kyunki khuda ये सब अंडर कंट्रोल में रख लिया उसने. सो गॉड इज सेइंग लीजा दैट इन द डे टाइम नो प्रॉब्लम्स दैट यू विल हैव इन द डे सीजन ऑफ योर लाइफ और द नाइट सीजन ऑफ योर लाइफ, वॉट एवर द सीजन इन योर लाइफ, दैट गॉड इज गोइंग टू प्रोटेक्ट. ही विल नॉट लेट द डेडली पेस्टिलेंस और कम अपॉन योर लाइफ इफ यू एंड इफ वी फुलफिल द वर्स 1. हालेलुया. देन इन वर्स 7 इट सेज, इट गेट्स मोर इंटरेस्टिंग एंड हैवी. A thousand may fall at your side. हजारों आ सकते हैं और आपके पैर के नीचे वो लड़ाने को गिर सकते हैं, या 10,000 10,000 भी आ सकते हैं आपके राइट हैंड पे और 1,000 आपके लेफ्ट हैंड पे. लेकिन उधर इधर लिखा हुआ है, इट शैल नॉट कम नियर यू. आमेन. सो द एनिमी दो ही ट्राइज इन थाउजेंड्स का मतलब बिग अमाउंट. Then he talks about 10,000. इसका मतलब और ज्यादा अमाउंट. कौन सा भी अमाउंट एनिमी आपके ऊपर प्रेशर डालने को चाहता है, जो पहाड़ जैसा बनाने को चाहता है आपके लाइफ में, ब्लॉक्स जो डालने को चाहता है, बैरियर्स और सब वो रास्ते बंद करने को चाहता है आपके लिए कि आप आगे मत जाओ, तो खुदा बोल रहा है कि ही विल नॉट लेट इट कम नियर यू. हालेलुया. गॉड इज प्रोमिसिंग इट विल नॉट कम near you in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Then in verse 8 it says, only a spectator shall you be
स्पेक्टेटर का मतलब दर्शक, स्पेक्टेटर जो द वन हु गोज टू सी द फुटबॉल मैच और क्रिकेट मैच, स्पेक्टेटर बोलते हैं ना उसको, दर्शक, देखो दर्शक। हाँ या ओके दर्शक बोल सकते हैं। ओके ग्रेट। सो आई गॉट दिस ऑल फ्रॉम द गूगल एक्चुअली, आई वॉज ट्राइंग टू वर्क विद गूगल टूडे। सो गॉड इज सेइंग दैट यू विल बी अ स्पेक्टेटर, ओनली स्पेक्टेटर। लिंडा कैन यू टेक दिस गाय, आई एम डूइंग समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट नाउ टूडे। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आर यू देयर, आर यू देयर गाइस? हालेलुया, थैंक यू जीसस। हो रहा शकर बरा सिक्के बरे आई लॉस्ट देम। और हम आसान नंबर सेट भी रिश्ते तो रो। जस्ट गिव मी लिटिल टाइम लिंडा। हेलो, आर यू गाइस देयर? हेलो, कैन यू हियर मी? कैन यू हियर मी? कैन यू हियर मी?